हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल आईटीआई पाठशाला में। दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे आरआरबी लोको पायलट के लिए आईटीआई वेल्डर के प्रश्न उत्तर, यानी कि दोस्तों वेल्डर ट्रेड से रिलेटिव क्वेश्चन आंसर, जो कि आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। दोस्तों, आप जानते हैं जैसा कि दोस्तों कहीं से कोई अलग से कोई पेपर नहीं बनाया जाता लोको पायलट के लिए। लोको पायलट एग्ज़ाम के लिए प्रश्न उत्तर वहीं से चूज़ किए जाते हैं दोस्तों, जहां से आप पढ़कर आते हैं। मतलब आपने आईटीआई किए हैं तो वहीं से क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि उसके अलावा कोई अदर दूसरी बुक नहीं होती है कि कोई और कहीं से कोई डिप्लोमा वाला निकाल के लाएगा बुक को। हाँ, लेकिन क्वेश्चनों को घुमा फिरा के पूछने का ये सिस्टम होता है दोस्तों। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि वेल्डर ट्रेड से रिलेटिव क्वेश्चन। दोस्तों, हम जो प्रश्नोत्तर की वीडियो बना रहे हैं वो एक तो आईटीआई के स्टूडेंट जो कि वेल्डर ट्रेड का एग्ज़ाम देंगे उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, और साथ ही उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है जो लोको पायलट का एग्ज़ाम देने वाले हैं। ये इस प्रकार के क्वेश्चन है दोस्तों जो कि पूछे जाते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, आरआरबी लोको पायलट के लिए आईटीआई वेल्डर के प्रश्न उत्तर बहुत ही हिंदी में है और बहुत ही सरल है दोस्तों। बहुत अच्छे से क्वेश्चन देखिए, समझिए और अच्छे से करिए। आई होप आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा। दोस्तों, यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो कमेंट्स और लाइक करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल आईटीआई पाठशाला। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ तरुण साहू। चलते हैं वीडियो की ओर, आइए दोस्तों। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, इलेक्ट्रोड का व्यास अधिकतम कितना हो सकता है? इलेक्ट्रोड का अधिकतम व्यास 8 स्टैंडर्ड वायर गेज का हो सकता है दोस्तों। हमारे पास इसी प्रकार के महत्वपूर्ण तथ्य यानी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं दोस्तों। तो इलेक्ट्रोड का अधिकतम व्यास हो सकता है 8 स्टैंडर्ड वायर गेज। इसके बाद है दोस्तों, वेल्डिंग चिपिंग हैमर्स का प्रयोग खालिस्तान हटाने के लिए किया जाता है। वेल्डिंग चिपिंग हैमर्स का प्रयोग खालिस्तान हटाने के लिए किया जाता है। तो वेल्डिंग चिपिंग हैमर्स का प्रयोग वेल्डिंग से स्लैगन हटाने के लिए किया जाता है। वेल्डिंग से स्लैग हटाने के लिए किया जाता है। अगला दोस्तों, गैस वेल्डिंग ज़्यादा मोटी प्लेटों पर नहीं होती, यानी कम मोटी प्लेटों पर ही गैस वेल्डिंग की जा सकती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, दुर्घटना का मुख्य कारण लापरवाही का परिणाम होता है। बिल्कुल सही है। यदि कोई दुर्घटना हो रही है तो उसका मेन कारण है क्या? कि लापरवाही होती है। अगला प्रश्न है, विद्युत का तापक्रम 3700 डिग्री सेल्सियस से 4000 डिग्री सेल्सियस होता है। यानी विद्युत का जो ताप होता है, तापक्रम वह 3700 डिग्री से 4000 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है। पूछा जा सकता है दोस्तों ये क्वेश्चन, है ना। अगला दोस्तों, अभी हमने देखे थे कि इलेक्ट्रोड का व्यास अधिकतम कितना हो सकता है? 8 स्टैंडर्ड वायर गेज। लेकिन अभी हम देख रहे हैं यहाँ पर कि इलेक्ट्रोड का व्यास न्यूनतम कितना हो सकता है? 20 स्टैंडर्ड वायर गेज, यानी अधिकतम और न्यूनतम। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है ना। इसमें 2 क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। इससे रिलेटिव क्वेश्चन शायद आपके एग्जाम में आए, यहाँ से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। चलिए आगे चलते हैं। फ्लेम कटिंग विधि द्वारा 0.5 से 2000 mm मोटी धातु को आसानी से काटा जा सकता है। यानी जो फ्लेम कटिंग विधि है, यानी आग के द्वारा जो लोहा काटा जाता है उसके द्वारा 0.5 से 2000 mm की मोटी धातु को आसानी से काटा जा सकता है दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। 3 mm मोटी माइल्ड शीट को वेल्डिंग के लिए 12 इलेक्ट्रोड उपयुक्त होगा। यानी 3 mm मोटी माइल्ड शीट की वेल्डिंग करने के लिए हमको 12 इलेक्ट्रोड का यूज़ करना पड़ेगा, या 12 नंबर की जो इलेक्ट्रोड राड होती है वह उपयुक्त होगी। अगला, होज पाइप की लंबाई कम से कम खालिस्तान मीटर होनी चाहिए। होज पाइप की लंबाई कम से कम यानी मिनिमम 5 मीटर होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ऑक्सीजन 118.8 डिग्री सेल्सियस तापक्रम पर लगभग 51 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर पर तरल अवस्था में आती है। देख रहे हैं दोस्तों, आप समझिए थोड़ा सा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ऑक्सीजन 118.8 डिग्री सेल्सियस तापक्रम पर लगभग 51 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर पर तरल अवस्था में आती है। चलिए दोस्तों, टीआईजी वेल्डिंग का अर्थ है
TIG वेल्डिंग का अर्थ है। ये क्वेश्चन दोस्तों लोको पायलट के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और साथ ही वेल्डर ट्रेड के ITI स्टूडेंटों के लिए। तो T से बनता है टंगस्टन, I से बनता है एंसर्ट और बीच में है इन्वॉल्व है गैस, और ठीक है दोस्तों बीच में आंसर है G से गैस, यानी टंगस्टन इंसर्ट गैस वेल्डिंग। अंडरस्टैंड दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पे नीला कलर है, आपको दिख नहीं पा रहा होगा। धातुएं प्रकृति में खनिज रूप में मिलती है। जो धातु होती है, कोई भी धातु हो, वो हमको खनिज के रूप में प्राप्त होती है दोस्तों, ये तो आप जानते ही हैं। अगला प्रश्न, यू नो अबाउट स्पेल्टर। तो स्पेल्टर का गलनांक कितना होता है दोस्तों? 500 डिग्री सेल्सियस होता है। स्पेल्टर जो होता है उसका गलनांक 500 डिग्री सेल्सियस होता है। चलिए आगे चलते हैं। अब आप जानते हैं वेल्डिंग मोटर के जनरेटर की दक्षता लगभग 80 से 90% होती है दोस्तों। यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है वेल्डर लोको पायलट के लिए, है ना। चलिए आगे चलते हैं। वायु में आर्गन का भार कितना होता है? 1.3%। पानी में ऑक्सीजन की मात्रा के आधार पर 90% है। मतलब वजन में यदि हम मापें तो ऑक्सीजन 90% है पानी में, ठीक है। आगे चलते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सफ़ेदी के लिए और खाद डालने के लिए उपयोगी होता है दोस्तों। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के कारण सफ़ेदी आती है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। जैसे गाय का दूध, उसमें भी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पाया जाता है, इसलिए वह सफ़ेद होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। स्टील वेल्ड करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड अक्रियाशील गैस का प्रयोग किया जाता है। वेल्डिंग करने के लिए, स्टील की वेल्डिंग करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड अक्रियाशील गैस का प्रयोग किया जाता है। आगे चलेंगे दोस्तों। ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का रंग कैसा होता है? नीला होता है। ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का रंग नीला होता है। आगे चलेंगे। एल्यूमिनियम एलॉय के लिए उपयुक्त वेल्डिंग टंगस्टन आर्क वेल्डिंग है। एल्यूमिनियम एलॉय के लिए उपयुक्त वेल्डिंग टंगस्टन आर्क वेल्डिंग है। मतलब एल्यूमिनियम एलॉय के लिए उपयुक्त वेल्डिंग, एल्यूमिनियम एलॉय के लिए उपयुक्त वेल्डिंग टंगस्टन की आर्क वेल्डिंग है दोस्तों। चलिए, ऑक्सीजन सिलेंडर की चूड़ियाँ दाएं हाथ की होती है। ऑक्सीजन सिलेंडर की चूड़ियाँ दाएं हाथ की होती है। चलिए दोस्तों, बीड का ऊपरी तल उत्तल होना चाहिए। बीड का ऊपरी तल कैसा होता है? उत्तल होता है। अगले चलते हैं। आर्गन का उवलनांक 185.7 डिग्री सेल्सियस होता है। आर्गन का उवलनांक 185.7 डिग्री सेल्सियस होता है। आगे चलेंगे। मैग्नीज स्टील में मैग्नीज की मात्रा 12% होती है, ठीक है। फोर्ज वेल्डिंग में तापक्रम 1200 डिग्री सेल्सियस होता है। फोर्ज वेल्डिंग में तापक्रम 1200 डिग्री सेल्सियस होता है। अगला, गैस वेल्डिंग में फिलर रॉड का कार्य जोड़ों की मजबूती बढ़ाने में किया जाता है। गैस वेल्डिंग में फिलर रॉड का कार्य जोड़ों की मजबूती बढ़ाने में किया जाता है। आगे चलेंगे फ्रेंड्स। कार्बुराइजिंग फ्लेम का तापमान 3100 डिग्री सेल्सियस होता है। कार्बुराइजिंग फ्लेम का तापमान 3100 डिग्री सेल्सियस होता है। आगे चलेंगे। ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला वेल्डिंग के लिए काम आती है। ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला वेल्डिंग के लिए काम आती है। अगला, औद्योगिक उपयोग के लिए ऑक्सीजन की तैयारी 1857 ईस्वी में शुरू हुई थी। मतलब इंडस्ट्रियल, किसी भी व्यावसायिक रूप से ऑक्सीजन का उपयोग 1857 से शुरू हुआ था, ठीक है फ्रेंड। चलिए, सोल्डर का गलनांक 300 डिग्री सेल्सियस होता है। सोल्डर का गलनांक 300 डिग्री सेल्सियस होता है। अगला, नर्म फ्लेम का वेग 10 से 15 मीटर प्रति सेकंड होता है। नर्म फ्लेम का वेग 10 से 15 मीटर प्रति सेकंड होता है। डेटोनेशन में फ्लेम का वेग 100 मीटर प्रति सेकंड होता है।
डेटोनेशन में फ्लेम का वेग 100 मीटर प्रति सेकंड होता है। तो दोस्तों यहाँ आपने देखा अभी 32 क्वेश्चन, हमारे पास यहाँ पर आगे और भी क्वेश्चन है, कम से कम हमारे पास अभी 60 से ज़्यादा क्वेश्चन है। यहाँ पे अपने पास है 80, ये 90 क्वेश्चन है दोस्तों, पूरे अपने पास। आप देख रहे हैं मेरे पास 90 क्वेश्चन है। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स, आप ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। पार्ट सेकंड आप कमेंट्स करके बताएंगे, तभी हम डाल पाएंगे कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। इस प्रकार के क्वेश्चन यदि आपको पसंद आते तो हम इनको भी डालेंगे और ऑब्जेक्टिव के आने मल्टी चॉइस क्वेश्चन भी डालेंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप बताइए कि हमने ये वीडियो जो बनाया आपको कैसा लगा। और फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स कि मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोज़ आपको कैसे लगते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार फ्रेंड्स, जय हिंद।